कबूतर और तोता अच्छे दोस्त थे। एक दिन एक शिकारी आया। उसने तोता पर बंदूक तानी। गोली चली। तोता जख्मी हो गया। पेड़ के पीछे छुपा कबूतर सब देख रहा था। वो तुरंत तोता के पास आया, उसकी मदद की, उसकी जान बचाई। इस घटना के बाद दोनों की दोस्ती और गहरी हो गई। कबूतर और तोता अब सिर्फ दोस्त नहीं, एक दूसरे के रक्षक बन गए।